अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, स्वागत है आपका मेरे अपने चैनल आसमास किचन में। तो आज हमारे किचन में बनने वाला है ब्लैक फॉरेस्ट ट्राइफल। तो सबसे पहले हम चॉकलेट स्पंज केक बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें किन किन चीजों की जरूरत होगी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 1 कप पाउडर चीनी ली, 1 कप मैदा, हाफ कप ऑयल, हाफ कप दूध, 3 अंडे, 3 टेबल स्पून कोका पाउडर और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, चॉकलेट एसेंस लेंगे। पहले हम ड्राई चीजों को मिक्स कर लेते हैं। तो चीनी में हम ये मैदा डालेंगे, बेकिंग पाउडर और कोका पाउडर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं। अब रखेंगे हम इसे एक तरफ। अंडों को हम फेंट लेते हैं। तो स्पंज केक बनाने के लिए हम सफेदी को अलग रखेंगे और जर्दी को अलग रखेंगे, यानी जर्दी को अलग फेंटेंगे और सफेदी को हम अलग फेंटेंगे। सफेदी अलग रखें और जर्दी को आप अलग रखें। सबसे पहले हम सफेदी को फेंट लेते हैं। सफेदी को हमने अच्छी तरह फेंट लिया है। अब फेंटेंगे हम जर्दी को। टीस्पून चॉकलेट एसेंस डाल देंगे, अच्छी तरह से फेंट लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम ये ड्राई पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह फेंटते जाएंगे। दूध डाल देंगे, इसे भी अच्छी तरह फेंट लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह फेंट लिया है। अब मिलाएंगे हम इसे सफेदी में, अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेंगे। बचा हुआ पाउडर भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह फेंट लेंगे। तो सारी चीजों को हमने अच्छी तरह मिक्स करके इसे फेंट लिया है और ये बैटर तैयार है केक बनाने के लिए। एक केक मोल्ड लेंगे और इसे घी से ग्रीस कर लेंगे। घी से ग्रीस करने के बाद में इसमें डालेंगे हम सूखी मैदा और सूखी मैदा से हम इसे थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे। मैदा से डस्ट करने के बाद में अब डालेंगे हम ये बैटर। अब हम रखेंगे इसे एक गंज में बेक होने के लिए। गंज को हमने फुल फ्लेम पर रखकर प्रीहीट कर लिया है। नीचे हमने नमक बिछाया और ऊपर से स्टैंड रख दिया है। अब रखेंगे हम इसमें केक मोल्ड। बहुत गर्म है तो यहाँ पर आप बड़े सावधानी से इसे रखें। हम इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम टू हाई पर और इसे 20 से 25 मिनट बेक होने देंगे। बीच में हम इसे एक बार चेक भी कर लेंगे। जब तक केक बेक होता है उतनी देर में हम कस्टर्ड तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा लीटर दूध लिया है, 2 टेबल स्पून चॉकलेट कस्टर्ड, 3 टेबल स्पून चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। 1 कप दूध लेंगे कस्टर्ड को घोलने के लिए। कस्टर्ड को घोलकर हम तैयार कर लेते हैं। दूध डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बचा हुआ दूध हम इसी में डाल देंगे। गैस पर हमने दूध को गर्म होने रख दिया है। अब डाल देंगे इसमें चीनी अच्छी तरह घुल गई है। अब इसमें एक उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आने लगा है। अब गैस को हम मद्दा करेंगे और कस्टर्ड को एक बार इस तरह मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे दूध में ये कस्टर्ड और इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। गैस को हम थोड़ा सा तेज कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट पका लेंगे। कस्टर्ड डालकर हमने इसे 1 से 2 मिनट पका लिया है और आप देख सकते हैं कि कस्टर्ड यहाँ अच्छी तरह पक गया है। अब कर देंगे गैस को बंद और इसे कर लेंगे ठंडा। अब हम बना लेते हैं जेली। तो हम यहाँ पर कॉफी जेली बनाएंगे। तो 2 कप हमने पानी को गर्म होने रख दिया है। आधा कप डालेंगे हम इसमें चीनी अच्छी तरह घुल जाए तो अब डालेंगे हम इसमें कॉफी। तो हमने यहाँ 1 टीस्पून कॉफी ली, ये डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे। कॉफी में जब अच्छी तरह उबाल आने लगे तो अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे 1 मिनट ठंडा होने देंगे। तो हमने 1 मिनट ठंडा कर लिया है। अब डालेंगे इसमें जिलेटिन पाउडर। तो हमने यहाँ पर 3 टीस्पून जिलेटिन पाउडर लिया है, ये डालेंगे और इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छी तरह घुल नहीं जाता। जेली को रख देते हैं हम जमने के लिए। हम केक को देख लेते हैं। एक टूथपिक से हम इसे चेक कर लेते हैं। अगर ये क्लीन आती है तो समझिए कि केक अच्छी तरह बेक हो गया है। टूथपिक यहाँ पर अच्छी तरह क्लीन आई है, केक अच्छी तरह बेक हो गया है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे कर लेंगे हम ठंडा। ट्रैफल बनाने के लिए हमने यह सारी चीजों को तैयार कर लिया है। केक बन गया है और यहाँ ये जेली भी तैयार है, कस्टर्ड भी तैयार है और क्रीम को हमने थोड़ा सा बिप कर लिया है। क्रीम को हमने यहाँ ज्यादा बिप नहीं किया है, थोड़ा सा इसे लिक्विड ही रहने दिया है। तो पहले हम जेली के पीस कर लेते हैं।
जेली को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये केक को भी निकाल लेते हैं, तो इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे। तो यहाँ ये केक भी अच्छी तरह जम गया है, इसके भी हम पीस कर लेते हैं। केक को हम यहाँ क्यूब में काट लेंगे, क्योंकि हमें इसका ट्राइफल बनाना है। केक आप यहाँ देख सकते हैं कि कितना ये स्पंजी बना है, ये देखिए। तो ट्रफल को हम अरेंज कर लेते हैं। तो हमने यहाँ 2 गिलास ले लिए हैं। सबसे पहले डालेंगे हम ये केक, अब डालेंगे शुगर सिरप, अब डालेंगे इसमें कस्टर्ड, जेली डालेंगे, व्हिपिंग क्रीम, एक लेयर और लगा देते हैं केक की, लेंगे कस्टर्ड, डाल देंगे थोड़े से चोको चिप्स। तो लीजिए, बहुत ही मजेदार सा ये ब्लैक फॉरेस्ट ट्रैफल बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होते हैं, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।